हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे HP के लैपटॉप का अपग्रेडेशन प्रोसेस। HP का मॉडल है 15-BS670TX। इसमें SSD और रैम का अपग्रेडेशन देखेंगे। बैटरी का तो एकदम इजी है, बैटरी बाहर से ही निकल जाता है। 2 लॉक को ओपन करोगे तो हो जाएगा, बाहर आ जाएगा बैटरी आप बाहर से भी रिप्लेस कर सकते हो। पर SSD और रैम के लिए आपको पूरा लैपटॉप खोलना पड़ेगा। देखिए 4 रबर के जो है वो खोलने पड़ेंगे, उसके नीचे स्क्रू रहेंगे। रबर को साइड में वहाँ पे ही चिपका दीजिए। दोनों का साइज थोड़ा डिफरेंट है तो एक दूसरे में चलाना जो वो खास ख्याल रखिएगा। अभी पहले सारे स्क्रू ओपन कर लेते हैं 1 बाय 1। स्क्रू का साइज सब सेम ही है तो आपको ख्याल रखने का ज़रूरत नहीं है कि मतलब कौन सा किस पोर्ट में लगेगा, सब सेम ही है। DVD के लिए भी एक स्क्रू है और DVD वाला ओपन कर लेते हैं। DVD को बाहर कंपलसरी निकालना ही पड़ेगा तभी ये ओपन होगा। बैटरी के नीचे वाले पोर्शन में भी 2 स्क्रू लगे। एक स्क्रू बिल्कुल नीचे की साइड पे। ओके, अब सब सारे स्क्रू हमने खोल दिए। अभी लैपटॉप को थोड़ा ओपन कर लिए और बीच में जो अगर लैपटॉप ओपन का किट आपके पास है तो ठीक है, वरना आप क्रेडिट कार्ड या कोई भी मतलब चीज़ यूज़ कर सकते हो। बीच में छोटा सा जगह है, वहाँ पे आपको उसको थोड़ा से हल्के से प्रेस कीजिए। यहाँ पे देखिए 3 साइड से आपको करना है। पहले एक साइड से खोल लीजिए। दो साइड से कर लीजिए, वहाँ से तीसरी साइड तक। थोड़ा धीरे से करिएगा वरना ये लैपटॉप प्लास्टिक का बोर्ड है, डैमेज हो सकता है। ओके, अभी कर लिया। इसको वापस ऐसा कर देते हैं और ऊपर की साइड पे थोड़ा धीरे धीरे खींचेंगे तो बाहर ही आ जाएगा पूरा पोर्शन नीचे की साइड पे ऊपर। ओके, अब ये खुल गया है। रैम का स्लॉट सामने ही दिख रहा है, हार्ड डिस्क भी सामने ही दिख रहा है। एक स्लॉट 8 GB का रैम लगा हुआ है, एक एम्प्टी है तो उसमें डायरेक्ट रैम लगा देंगे। मेगाहर्ट्ज़ तो चल जाता है इसमें, 2 अलग अलग मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम भी चल जाती है। बिल्कुल इजी प्रोसेस है रैम का, अगर लैपटॉप खुल जाता है इजीली तो। अभी हार्ड डिस्क है। ये वाला स्क्रू एक्चुअली नहीं खोलना है, वापस लगा देते हैं। एक ही स्क्रू से पूरा हार्ड डिस्क खुल जाएगा। ये वाला स्क्रू खोलना है। स्क्रू खोलेंगे तो हार्ड डिस्क थोड़ा सा ऊपर खींचेंगे, बाहर आ जाएगा। सॉकेट के साथ लगा हुआ है। इसके अंदर 2 स्क्रू लगे कनेक्टर। दो स्क्रू निकाल के जैसे हार्ड डिस्क लगा वैसे ही SSD फिट कर दीजिए। बस ऐसा सेम रख दीजिए और 2 स्क्रू फिट कर दीजिए। ओके, स्क्रू लग गया है। अभी जैसे निकाला था वैसे ही वही सॉकेट में लगा देते। ये हो गया। वहाँ से एक ही स्क्रू निकाला था, वो एक स्क्रू वापस लगा देते हैं।
अपग्रेडेशन का काम हो गया है। अभी इसको जैसे ओपन किया था वैसे वापस लगा देते पूरा कवर। ये कवर लगाने के बाद सभी साइड से थोड़ा थोड़ा बहुत प्रेस करना पड़ा, धीरे धीरे प्रेस करेंगे तो हो जाएगा ये। अपग्रेडेशन के बाद पूरा एक बार देख लीजिए सब जो अपग्रेडेशन किया है वो पार्ट्स आ गया है या नहीं। पहले स्क्रू मत लगाइए ताकि कुछ अगर प्रॉब्लम रहा तो वापस फटाफट से खोल सके।